सूखा का साल था। बंदर भूख प्यास से जंगल में भटक रहा था। फिर भी बंदर ने हार नहीं मानी थी। बंदर पानी के लिए गड्ढा खोदता है। बंदर की हर आशा टूटी जा रही थी। गड्ढे में एक हनुमान जी की मूर्ति मिलती है। बंदर मूर्ति लेकर पानी की तलाश में चलने लगता है। फिर नारियल के पेड़ के पास बैठ जाता है और एक नारियल तोड़ता है और नारियल का पानी मूर्ति पर चढ़ा देता है। तभी एक चमत्कार होता है। मूर्ति के पीछे एक केले का पेड़ उग आता है और फिर पेड़ बहुत बड़ा हो जाता है और हनुमान जी की मूर्ति से पानी निकलने लगता है। फिर भूखा प्यासा बंदर केले खाता है, पानी पीता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।